दोस्तों आपके पास इन्फिनिक्स GT20 Pro 5G मोबाइल है तो उस मोबाइल में आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो, किस तरीके से मोबाइल में रिंगटोन चेंज कर पाओगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन में सेटिंग ओपन कर लेना है। यही सेटिंग ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन का, तो इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको SIM 1 रिंगटोन, SIM 2 रिंगटोन, तो जिस सिम की आप रिंगटोन चेंज करना चाहते हो उस सिम पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर हम SIM 1 रिंगटोन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए आपके फ़ोन में बहुत सारी रिंगटोन दिख जाएंगी, तो जिस रिंगटोन को आप चेंज करना चाहते हो उस पर इस तरीके से क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक कर देगा तो यहाँ पर आपके मोबाइल में रिंगटोन चेंज हो जाएगी।